वेलकम बैक टू गाइस, क्या हाल चाल है? सबको सब ठीक ठाक। आज की वीडियो में बात करूँगा, ये मेरे वन प्लस के बड्स 3 है भाई। इसको रीसेट कैसे करें, फैक्ट्री रीसेट बोल रहा हूँ भाई। हमको कुछ बातों का ध्यान रखना है भाई। प्लीज़ वीडियो में बने रहे और प्रॉपर सेटिंग देखिए भाई कैसे क्या होता है। जैसे पहले दिखा देता हूँ, ब्लूटूथ में जाके प्रॉपर कनेक्ट हो रही है नहीं हो रहे, जैसे दिखाते हो या नाम पे आ रखा है। देखो भाई, केस ओपन करा तो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो चुका है 100%। लेफ्ट राइट आई के बटन में भी जाए दिखा देता हूँ कौन सी लीड है भाई मेरी। वन प्लस नोट 3 देखो भाई, ऑप्शन पॉपअप वगैरह भी आ रही है। ओरिजिनल जेन्युइन लीड है भाई। तो रिसेट करने के लिए हमको सिर्फ कुछ नहीं करना भाई। सबसे पहले ना हमको इसको डिस्कनेक्ट या अनपेयर कर देना है भाई। अनपेयर करने के बाद ये ऑटोमेटिक यहाँ से डिलीट हो जाएगा और हमको कुछ नहीं करना भाई। जो ही नीचे बटन होता है ना, इसको दबा के रखना है कम से कम 20 से 25 सेकेंड। और ध्यान रहे भाई, ये डब्बी ओपन होनी चाहिए और दोनों लेडीज़ के अंदर होनी चाहिए जब ये प्रॉपर रीसेट होगी भाई। अगर थोड़ी भी इधर उधर है ना, फिर नहीं रीसेट होगी। ये वजह से वाइट बत्ती नहीं, वाइट बत्ती के बाद एक रेड कलर की बत्ती आएगी भाई। थोड़ा वेट करें, देखो भाई रेड कलर की बत्ती आ चुकी है। इसको जब तक प्रेस करके रखना जब तक दोबारा व्हाइट बत्ती नहीं आ जाती भाई। देखो व्हाइट बत्ती आ चुकी है भाई। व्हाइट बत्ती आने के बाद देखो यहाँ पे नाम भी दोबारा आ चुका है, वन प्लस नोट 3। देखो इसमें मेरा नाम हट गया, फैक्ट्री सेट हो गया। ये दोबारा सामने को पेयर करना है भाई। पेयर करने के बाद जैसे पेयर करते हैं ना, तो दोबारा पॉपअप वगैरह भी वैसे ही आ जाएगा जैसे आ रहा था भाई। देखो भाई पॉपअप भी आ चुका है। तो इसको सेव कर लेना भाई, ये अपने नाम से दोबारा फिर आ जाएगी, राहुल वन प्लस नोट 4। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करना भाई। ऐसी और टिप एंड ट्रिक के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाई। धन्यवाद।